नमस्कार सभी भाइयों को राम राम। मैं आपका भाई सुभाष बिश्नोई आज आपके लिए बहुत ही सुंदर सी वीडियो लेके आया हूँ। आप देख सकते हैं ये हमने पूरा गंगानगर डिस्ट्रिक्ट घूम घूम कर कुछ गाय चेन्नई और पोलाची भेजी हैं। ये भाई साहब हैं जिन्होंने ये गाय खरीदी है खुद साथ घूम के। इन्होंने 4 गाय हमारे फार्म से ली हैं और 4 गाय अनदर किसानों से ली है। तो इनकी ये 8 गायों का कलेक्शन है जो आप देख पा रहे हैं। 4 गाय डिलीवरी हुई है, ब्याई हुई, और 4 गाय ब्याने वाली हैं जी। तो आप देख सकते हैं नंबर 1 पे जो गाय है ये गाय ब्याने वाली है। अभी लगभग 1 से 1.5 महीने में बच्चा देने वाली है जी। नंबर 2 पे गाय जो थी ये ब्याई हुई है मेल काफ के साथ। एक ही गाय मेल काफ के साथ है, बाकी ये सभी की सभी फीमेल काफ के साथ है। तो ये है नंबर 3 पे जो गाय है फीमेल काफ के साथ है। मिल्क कैपेसिटी 12 से 14 लीटर की है इसकी। नंबर 4 पे गाय प्योर साहिवाल गाय है, प्रेग्नेंट है। ये नंबर 3 की गाय है, तो आप देख सकते हैं। और ये नंबर 4 की गाय है जो प्योर साहिवाल प्रेग्नेंट है। अभी लगभग 2 से 2.5 महीने में बच्चा दे सकती है जी। ये नंबर 5 पे गाय है राठी, ये भी प्रेग्नेंट है, थोड़े दिनों में ये भी बच्चा दे सकती है जी। इसके बाद गाय नंबर है 6 थारपारकर नस्ल के अंदर है। इसके पीछे फीमेल काफ है, ये भी ब्याई हुई है। इसके बाद ये राठी नस्ल की गाय है, इसके पीछे फीमेल काफ है, ये भी ब्याई हुई है। इसके बाद ये साहिवाल नस्ल की गाय, ये भी प्रेग्नेंट है। तो सभी गाय चेन्नई और पोलाची जा रही हैं। 10 लीटर प्लस की सभी गाय हैं। और अगर इनके रेट की बात करें तो काफ़ी रीजनेबल प्राइस के अंदर ये गई हैं। तो ये हरा चारा गाड़ी के अंदर स्टॉक किया जाता है, पहले लोड किया जाता है। उसके बाद गाय सबसे पहले गाय में आप देख सकते हैं आगे जो बैग भरे हुए चारे के हैं, जो रास्ते में इनको खिलाया जाएगा। कम से कम 7 दिन का ट्रांसपोर्ट, 7 दिन में ये पहुंचेंगी। तो इनको लोग खिलाने के लिए रास्ते में चारा और इनके आगे बच्चे बांध के बाद में गाय चढ़ाई जाती है। तो आप देख सकते हैं तीसरी गाय लोड की जा रही है। किस प्रकार ये लोड की जाती है ये भी आपको दिखाया जा रहा है। खुले ट्रक के अंदर नीचे रेत डालकर उसके बाद इनको लोड किया जाता है। तो रास्ते में कोई चारे की दिक्कत ना हो इसलिए चारा भी साथ भेजा जाता है सभी गायों के, कोई दिक्कत ना आए चारे की। तो आप देख सकते हैं ये नंबर 4 पे ब्याई हुई चारों गाय पहले जो के साथ है उन काफ वाली गायों को सबसे पहले चढ़ाया गया है। इसके बाद 4 जो प्रेग्नेंट गायें हैं उनको चढ़ाया जाएगा। और हमारे यहाँ ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी अवेलेबल है, वो कहीं भी हो, भारत का कोई भी कोना हो, हम हर जगह ट्रांसपोर्ट करवाते हैं। तो आप देख सकते हैं क्योंकि ये वीडियो आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। तो ये गाय जा रही हैं चेन्नई एंड पोलाची। पहले चेन्नई 4 गाय उतरेंगी। चेन्नई उतरने के बाद 4 गाय पोलाची कामचूर के पास है, कामचूर के पास पोलाची, वहाँ ये जाएंगी। लगभग 3000 किलोमीटर यहाँ से ये ट्रांसपोर्ट करेंगी। तो ये देख सकते हैं 6 गाय ऑलरेडी लोड हो चुकी हैं। 6 गाय लोड हो चुकी हैं। पहले ब्याई गाय चढ़ाई गई, उसके बाद प्रेग्नेंट गाय चढ़ाई गई। प्रेग्नेंट गाय भी जो ये हैं लगभग 1 महीने 1.5-2 महीने में से बच्चे देने वाली हैं। रास्ते में कोई भी गाय बच्चा देने वाली नहीं है। रास्ते में अगर कोई गाय बच्चा देने वाली दिक्कत हो सकती है, या जल्दी ब्याने वाली हो इतनी दूर ट्रांसपोर्ट करने के बाद तो भी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। तो इसलिए सभी गाय 7 महीने 8-6 महीने की प्रेग्नेंट है। ये 4 गाय काफ के साथ और 4 गाय ड्राई पर हैं। तो ये अपने फार्म पे भाई साहब लेके जा रहे हैं।
ये चेन्नई में भी इनका फार्म है और पोल्लाची में भी इनका फार्म है। तो ना 7 गाय लोड हो चुकी है। ये नंबर 8 की गाय है। थोड़ा आराम से नीचे उतर गई, तो दोबारा चढ़ानी पड़ेगी। तो ये हम है जी सुभाष बिश्नोई। तो आपको आज की वीडियो कैसे लगी? सभी भाई वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, और जो भी भाई आज चैनल पे पहली बार हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करें और पास में दी गई घंटी के निशान को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हर नई आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंचे और आप एंजॉय कर सकें। तो सभी भाइयों को धन्यवाद। जय गौ माता, जय किसान, जय भारत। धन्यवाद।